हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो हाजिर हूँ आपके सामने एक अनदर व्लॉग के साथ। ये व्लॉग हमने बनाया है नोवा स्कोशिया के स्नो स्टॉर्म के ऊपर। ये व्लॉग डिसाइडर नहीं था। ये स्नो स्टॉर्म कल रात जो कि 14 जनवरी स्टार्ट हुआ था, जिसमें स्नो थी, फ्रीजिंग रेन थी, टेम्परेचर वाज अप टू लाइक -22 फील्स लाइक। और ये 15 जनवरी 9 AM और 10 AM तक चला, जिसकी वजह से एवरी बस रूट वाज क्लोज, एवरी स्टोर वाज क्लोज अंटिल नून। इतना वर्स्ट स्नो स्टॉर्म था। ये व्लॉग प्लान नहीं था। जैसे कि हम रेगुलर अपनी गाड़ी पार्क करते हैं अपने अपार्टमेंट के बाहर, जो कि रोड है। उस पर अगर कोई भी स्नो स्टॉर्म आता है तो वार्निंग आती है कि आप वहाँ पे पार्किंग नहीं लगा सकते, क्योंकि टिकट मिल जाती है। तो रात के 11-12 बजे जैसे ही वार्निंग आई, तो हमने सोचा कि चलो गाड़ी हम पार्किंग जहाँ पे थोड़ी सी दूर है वहाँ पे लगा के आते हैं। तो बाहर निकले तो मैंने थोड़े से शॉर्ट्स लिए, और वो शॉर्ट्स ऐसे लगे कि मुझे लगा कि हाँ, मैं व्लॉग इस पे बनाऊँ और दिखाऊँ आपको कि कैसा स्नो स्टॉर्म और फ्रीजिंग रेन कैसी होती है। मैंने छोटे छोटे शॉर्ट्स लिए हैं, उसके ऊपर मैंने ये व्लॉग बनाया है आपको अच्छा। और नेक्स्ट डे जो कि आज 15 जनवरी, उसके भी शॉर्ट्स लिए हैं कि कैसा है बाहर माहौल। तो आप टाइम वेस्ट किए बिना आपको दिखाते हैं वहाँ। जैसे कि आप देख रखे सब कुछ फ्रोज़ हो रखा था, विंडशील्ड फ्रीज़ हो रखी थी। मुझे अपार्टमेंट से गर्म पानी लाना पड़ा बोतल में, जो मैंने विंडशील्ड के ऊपर डाला, तब जाके मैं गाड़ी चला पाया। सबसे डेंजरस बात ये थी कि देयर वाज अ वार्निंग ऑफ 100 किलोमीटर पर आवर विंड स्पीड। दैट वाज सो डेंजरस एट दैट टाइम। जैसे कि आप देख रहे कि साइड वॉक के ऊपर चलना भी बहुत मुश्किल हो रहा था। आगे मैं दिखाता हूँ मेरे फादर इन लॉ की वीडियो कि बहुत ही धीरे धीरे चलना पड़ रहा था, बहुत ही धीरे धीरे। आप देख सकते हैं कि मतलब फ्रीजिंग रेन हो रही थी, जिसकी वजह से सब कुछ फ्रोज था। ये स्मॉल क्लिप पार्किंग लगा के आप आर्मी की तरफ वॉक करते हुए मेरी और मेरे फादर इन लॉ की। तो इस शॉर्ट वीडियो की बात कर रहा था मैं कि जहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे फादर इन लॉ वो बहुत ही स्लो चल रहे हैं, बहुत ही स्लो चलना पड़ रहा था। एवरीथिंग वाज फ्रीज। ये हमारी विंडो से व्यू था उस टाइम का, आप देख सकते हैं। सो नेक्स्ट डे मॉर्निंग, अ व्यू फ्रॉम आवर विंडो। इट वाज इनक्रेडिबल। इट वाज लाइक -22 डिग्री सेल्सियस आफ्टर आउटसाइड। तो ये हम दोपहर को निकले थे, मैं और मेरी वाइफ जैस्मिन, छोटे छोटे शॉट्स लेने के लिए और एक्सपीरियंस करने के लिए। और ये अनदर छोटा सा व्यू हमारी विंडो से। तो जैसे अभी हम आए थे बाहर, तो आपको कैसा फील हो रहा है इस स्नो स्टॉर्म में? अभी राइट नाउ -20 आई गेस टेम्परेचर है। मैं बता नहीं सकती मुझे कैसा फील हो रहा है, बिकॉज मेरा अभी हेड फ्रीज हो रहा है। ऑल्दो मैंने फुल जैकेट एंड कैप पहन कर। हाथ फ्रीज हो रहे हैं ना। लोगों को इतना टाइम लग रहा है गाड़ी से स्नो हटाने में, क्योंकि स्नो लाइक फ्रीज हो रखा है सब कुछ। As you can see. And a small view from our balcony. Thank you for watching guys, and we'll see you in next vlog. Be safe and be happy. Take care.